एक गांव में एक क्यूट सा पपी रहता था। उसे मुर्गियां बहुत पसंद थीं। एक दिन उसने सोचा, अगर सब पोल्ट्री फार्म खोलते हैं तो मैं भी खोलूंगा। पप्पी सुबह सुबह मुर्गियों को दाना डालता, खुद भी उनके पीछे पीछे दौड़ता, मुर्गियां कुकड़ू कू करती और पप्पी खुद को बड़ा फार्मर समझता। अचानक एक मुर्गी ने उसे चोंच मार दी। पप्पी बोला, बिजनेस रिस्की है। सीख, काम कोई भी हो, सीखते सीखते मजा आ ही जाता है।